इसी बिहार में कल पूरे भारत के विपक्ष लोग एकजुट हुए हैं कि मोदी को सत्ता से उखाड़ फेंकना है। हम आपको सपोर्ट करेंगे, लेकिन एक आध दो विजन आप बताइए। मैं नीतीश कुमार जी पर मोदी जी को उखाड़ के फेंक दूं? जो नीतीश कुमार 20 सालों से बिहार को गर्त में डाल दिया है, मैं उस नीतीश कुमार के भरोसे नरेंद्र मोदी को सत्ता से हटा दूं? जो नीतीश कुमार कभी कहते कि मट्टी में मिल जाएंगे, भाजपा में नहीं जाएंगे, कभी विधानसभा के चुनाव में जाकर कहते कि जाओ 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 अपने बाप दादाओं से पूछ लो कि 2005 से पहले क्या था, जंगल राज था। जंगल राज के जड़ दिखा करके जनता से वोट लाने वाले मुख्यमंत्री जी जब जरूरत पड़ता तब उसके साथ गोद में बैठ जाते हैं। ये परिस्थितियों का मुख्यमंत्री है। मैं इनके नाम पे भारत का प्रधानमंत्री मोदी को उखाड़ फेंकूं?